मौसम तो जो है कि भाई दोस्तों 13 तारीख से लगातार ऐसे ही है। ये देख सकते हैं, एक भी बादल नहीं दिखाई दे रहे हैं और बिल्कुल धूप लगी हुई है भाई, चट वाली। और सभी के सभी अपने खेतों पे लगे हुए हैं। कोई लगा हुआ है धनियाल देने में, कोई लगा है गेहूँ काटने में, कोई लगा है गेहूँ की मंडाई करने में। तो क्या है कि धूप बहुत ज़रूरी चाहिए थी, तो अब धूप निकल गई है तो सभी के सभी लग गए हैं अपने काम काजों पे। टाइम हो रहा है और भाई दोस्तों आज तो क्या है कि मैं ठीक 8 बजे उठा, क्योंकि क्या है कि कल की खूब सारी थकान भी हो रखी थी और जो है कि हाथ पाँव में हल्का फुल्का दर्द भी हो रहा था। अबूझ बोलते हैं ना जिसको। अबूझ तो क्या है कि जैसे मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है तो उसी को अबूझ बोलते हैं। यानी जैसे कोई काम लंबे टाइम बाद करो तो क्या होता है कि हाथ पाँव में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो वही चीज़ हमारे यहाँ अबूझ बोलते हैं उसको। जैसे हम क्रिकेट वगैरह काफ़ी सालों बाद या महीनों बाद खेलते हैं तो क्या है कि बॉल वगैरह फेंकने से हमारे हाथों पे क्या होता है कि दर्द होना शुरू हो जाता है। तो वही चीज़ है, अबूझ से क्या होता है कि दनियाल हम साल भर में एक बार लगाते हैं तो उससे क्या होता है कि हाथ पाँव में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत भी कर लेते हैं। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल। उम्मीद है आप सभी बढ़िया होंगे, हम भी एकदम मस्त हैं। मेरा नाम है वीरेंद्र रावत और मेरे गाँव का नाम है जसकोट, जो कि अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट के सियालदह ब्लॉक में पड़ता है। नाक पे क्या है भाई दोस्तों कि धीरे धीरे ठीक होना शुरू हो गया है। जब आदमी की किस्मत खराब होती है तो ऐसे ही होता है भाई दोस्तों। छोटा सा हुआ यहाँ पे एक, यानी छोटा सा दाना टाइप का हुआ और मैंने उसको ऐसे कर दिया, मतलब तो उसमें से निकला पानी। और वो पानी निकला तो वो धीरे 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 करके ऊपर को करने लग गया, मतलब ऊपर को। तो यहाँ तक वो सर गया था। फिर गया मैं डॉक्टर के पास। वो तो सही हुआ कि मैं डॉक्टर से दवा वगैरह ले आया था, तो तब जाके वहीं तक ये हुआ वो, नहीं तो हो सकता था पूरा भी हो सकता था वो। तो अब धीरे धीरे करके ठीक होने पे ही आ गया है। लेकिन क्या हो रहा है कि जैसे उसमें पपड़ी लग रही है तो पपड़ी जैसे ही निकल लिए तो उसमें से खून आना शुरू हो जा रहा है भाई। तो ऐसे ही है, पर चलो जो भी है हो ही जाएगा ठीक। ये हाल हो रखे हैं प्याज के। पूरा भाई बारिश ने पूरा सुखा दिया इसको। सुखा तो क्या दिया, यानी सड़ा दिया। ज़्यादा बारिश भी सही नहीं होती है, क्योंकि जो कुंगले पत्ते होते हैं ना ये चीज़ें, तो प्याज की जो हरे पत्ते होते हैं, तो क्या है कि इसको स्प्रिंग ऑनियन भी बोला जाता है वैसे। तो जो है कि पूरे गला दिए भाई उसने, ये देख सकते हैं। तो ज़्यादा बारिश भी बेकार होती है ऐसे कच्चे और कुंगले पत्तों के लिए। तो जो है कि अब कुछ दिन में इसको उखाड़ा जाएगा। थोड़ा सा क्या है कि हार्ड से हो जाते हैं दाने, तो उतने के बाद उखाड़ना शुरू कर देंगे बस को भी। कि ठीक 10:15 का टाइम हो रहा है और अब जाके जा रहा हूँ भाई दोस्तों मैं मार्केट की ओर। वैसे खा के ही जाना था मैंने, लेकिन क्या है कि वीडियो अपलोडिंग के चक्कर में जाना पड़ रहा है। घर में नेटवर्क की काफ़ी दिक्कत है, तो क्या है मार्केट में हौले हौले हो ही जाता है वीडियो अपलोड। तो इसके चक्कर में मुझे जाना पड़ रहा है। ऐसी धूप में भाई दोस्तों खेतों में काम करना काफ़ी मुश्किल हो रखा है। और वो तो क्या है कि मजबूरी है, करना पड़ता है। नहीं तो धूप तो इतनी तगड़ी वाली लग रही है कि क्या ही बताएं भाई। शाम के ठीक 4 बजे का टाइम हो गया है और जैसे ही लंच किया भाई दोस्तों दिन में, तो खाने के बाद ठीक 2 बजे मैं सो गया था, यानी आराम करने के लिए। लेकिन जो है कि नींद इतनी तगड़ी वाली आई कि क्या ही बताएं भाई। ठीक 1 घंटा सोया रहा और उठा ठीक मैं 3 बजे भाई। तो अब क्या है कि हल्की फुल्की हवा चलनी भी स्टार्ट हो गई है। कल जो मैंने धनियाल वगैरह लगाया तो मैंने बोला नहीं है कि मांसपेशियाँ वगैरह खिंच जाती हैं, तो जिसको अबूझ बोलते हैं हमारे यहाँ कि अबूझ में दर्द होता है। तो वही चीज़ें होनी शुरू हो गई भाई दोस्तों। सुबह उठ के तो कुछ भी शरीर पर दर्द नहीं था, लेकिन जैसे जैसे दिन बीत रहा है वैसे वैसे खूब मांसपेशियों में दर्द हो रहा है भाई। यहाँ पे दर्द हो रहा है, इस कंधे में दर्द हो रहा है, और जो पाँव की ये वाली जगह है ना भाई दोस्तों, फिलियाँ, ये फिलियाँ, तो इन पे बड़ी खतरनाक दर्द हो रहा है भाई। इन पे गजब का खतरनाक दर्द हो रहा है। तो जैसे जैसे दिन बीत रहा है वैसे वैसे दर्द हो रहा है। नहीं तो क्या था कि सुबह से बिल्कुल भी दर्द नहीं था भाई। सुबह के टाइम पे था बिल्कुल साफ़ हो रखा था मौसम, और अभी के टाइम पे बादल आने शुरू हो गए हैं फिर से। और बारिश वाले बादल नहीं है भाई दोस्तों, बिल्कुल वाइट बादल हैं। और कहीं कहीं पे है, मतलब ऐसे नहीं है कि लगातार से लगे हुए हैं बादल, कहीं कहीं पे ही दिखाई दे रहे हैं। ये देख सकते हैं, इस तरह भी दिखाई दे रहे हैं। लेकिन धूप भी खिली हुई है, ये देख सकते हैं। हल्की फुल्की हवा भी हो रही है। ऐसे में क्या हो रहा है भाई दोस्तों, वीडियो बनाने का भी मन नहीं कर रहा है, क्योंकि शरीर बिल्कुल भारी भारी सा लग रहा है। तो जिसमें क्या है कि वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा भाई। तो ऐसे ही है, अगर माइंड थोड़ा सा भी हो भारी या शरीर में कुछ हो रहा हो तो उसकी वजह से क्या होता है कि वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता भाई।
यहाँ पे अभी मैं खड़ा हो रखा हूँ और एक चिड़िया देख सकते हैं, हमारे यहाँ गिरहट बोलते हैं इसको, यानी गौरिया। तो वो क्या है कि उसने बच्चे दे रखे हैं यहाँ पे, बच्चे हो गए मतलब उसके, पहले अंडे रहेंगे तो अब बच्चे हो गए हैं। तो क्या है कि ये देखिए, जैसे मैं इसके नज़दीक जा रहा हूँ तो वहाँ से चिल्ला रही है, ये देखिए भाई। और यहाँ पे हैं उसके बच्चे। तो इसको बनाता है भाई दोस्तों, ये काली पक्षी होती है, वो जोड़ जोड़ के अपना घर बनाता है। लेकिन जो है कि ये बड़ा हरामी होता है, उसको भगा देता है और अपना डेरा जमा देता है भाई। ऐसे हमारे घर पे भी बना रखा है एक, तो वहाँ पे भी यही चिड़िया रहती है भाई। तो अब धीरे धीरे करके पतझड़ का टाइम भी आने वाला है। ये चीड़ के पेड़ों में देख रहे होंगे आप, बिल्कुल ब्राउन हो गए हैं चीड़ के जो पत्ते हैं, तो वो भी अब झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। तो देख सकते हैं पूरा जंगल जो है कि ब्राउन ब्राउन दिखाई दे रहा है। लगातार से धूप होने के कारण क्या है कि ये ड्रम का पानी भी सूख गया है। परसों यहाँ पे था भाई दोस्तों, जो ये नीचे वाली रेखा दिखाई दे रही है आपको, तो यहाँ पे पानी था और 2-3 दिन धूप की वजह से इतना सूख गया भाई। इसमें भी सूखा होगा, तो इसमें मैंने ध्यान नहीं दिया, लेकिन इसमें दे रखा था कि इसका पानी यहाँ पे तक था और इतना सोच लिया भाई। क्योंकि धूप ही इस तरीके से हो रही है भाई दोस्तों, दिन में काफ़ी तगड़ी वाली धूप हो रही है। लोग बाग भी अब लगातार से अपने अपने कामों पे लग गए हैं और लगना भी ज़रूरी है। धूप जो काफ़ी ज़रूरी चाहिए थी गेहूँ वगैरह के लिए, तो जो है कि सभी लोग लगे हुए हैं अब अपने अपने कामों पे। वैसे वैसे बादल घिरने शुरू हो गए हैं हमारे गांव के ठीक ऊपर की साइड, देख सकते हैं आप। लगातार से फिर से मौसम बन गया है काला काला सा। वैसे बारिश तो नहीं बता रही है 18 तारीख तक, पर लेकिन देख सकते हैं अभी के टाइम पे पूरे बादल लगे हुए हैं और इस तरफ को बिल्कुल इससे इधर खाली है भाई। कुछ कुछ बादल इस तरफ हैं और बाकी मौसम ठंडा ठंडा हो रखा है अभी शाम के टाइम पे। और हल्की फुल्की हवा भी चलनी शुरू हो गई है, जो कि दिन से ही चलनी शुरू हो गई थी, लेकिन देखते हैं होती है नहीं। मंदिर की भी बहुत दिन से सफाई नहीं करी। ये है भैरवनाथ जी का मंदिर, तो जो है कि अभी काफ़ी टाइम से यहाँ पे सफाई नहीं करी, यानी दिवाली के लगभग पे सफाई करी थी और उतने के बाद सफाई नहीं करी भाई। तो चलो, आसमान गरजना शुरू हो गया भाई दोस्तों। लोग बाग भी लगे हुए हैं धनियाल वगैरह देने पे। मौसम जो है कि शाम को ही अच्छा हो रहा है, दिन में तो खूब सारी धूप लग रही है। तो आजकल शाम का ही कामकाज सही रहते हैं। शाम के टाइम पे क्या है कि छाया होने के बाद काफ़ी अच्छा होता है और धूप से बच जाता भाई आदमी। तो यहाँ पे ठीक अभी कफल गांव वाले धनियाल लगा रहे हैं और जो है कि मौसम भी आ ही रहा भाई दोस्तों, लगता है आज बारिश होती है। ये देखिए, सुन रहे हैं आप आवाज़, तो गर्जने पे लगा हुआ है और देखते हैं होती नहीं होती बारिश। शादी वगैरह की लगन हो तो बारिश होती ही होती है, वैसे देखा जाए तो उसमें बहुत कम चांस होते हैं कि जो मौसम टल जाए। लेकिन देखते हैं क्या होता है। आज बारात आ रही है, जहां हमारे गांव लास्ट टाइम पे बारात गई थी मशमोली गांव में, तो वहां से बारात आ रही है आज ग्राम बंगलवाड़ी में। तो देखते हैं भाई, लगन भी बरस सकते हैं। यहाँ पे बहुत पुराना शिवालय है, यानी बहुत पहले, यानी हमारे टाइम पे तो जब से हम समझदार हुए हमें तो पता नहीं है कि यहाँ पे कुछ ऐसा रहा होगा, लेकिन जो है कि पुराने टाइम पे यहाँ पे शिवालय बना रखा है। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल खंडर हो गया है और जो है कि अब लोग बाग इसमें ऐसे ही मतलब ज़्यादा वो नहीं है, टूटने वाला भी है, देख सकते हैं। तो ये पौराणिक मंदिर है यहाँ पे और काफ़ी पुराना है भाई, पत्थरों से बनाया हुआ है। लेकिन जो है कि हमारे टाइम तक तो ऐसे ही देखा हमने। टाइम पहले तक एक पत्थर रखा हुआ था यहाँ पे बीच में, तो अब वो भी नहीं दिखाई देता है। भोलेनाथ का स्थान है। एक बार इसका सोच भी रखा था, यहाँ से उड़ेसैन गांव है, वहाँ की एक ताई जी ने बोला था कि मेरे सपने में आया था, बोला यहाँ का कुछ, तो जो है कि उनको एक शिवलिंग मिला था, तो उन्होंने कहा कि उसकी स्थापना यहाँ पे करनी है। लेकिन तब से वो भी लापरवाह पे बैठे हुए हैं, तो जो है कि ऐसे ही पड़ा हुआ भाई। हर हर महादेव।